એક નું મોત થયું હોવાના સમાચાર સામે આવ્યા હતા જેથી પરિવારજનોને મહિલાના મોત બાદ જાણ કરવામાં આવી હતી તેથી પરિવારજનોનો આરોપ છે કે મુખ્ય ગાયનેક ડોક્ટર નીલમ જૈન પ્રસૂતિ વખતે હાજર ન હતા તેમના સ્ટાફ દ્વારા જે ગાયનેક ન હોવા છતાં મહિલાને ડિલિવરી કરવામાં આવી જેના કારણે વધારે બ્લીડિંગ થઈ જવાના કારણે મહિલાનું મોત નિપજ્યું છે આમ ગાયનેક ડોક્ટરે પોતાના સ્ટાફ પર મહિલાની પ્રસૂતિ કરાવવાની જવાબદારી મૂકીને પોતે બહાર હોવાના કારણે મહિલાનું મોત નિપજ્યું છે મહિલાના પરિવારજનોનો આરોપ છે કે નીલમ જૈન જે પરી હોસ્પિટલની માલિક છે તેણે પોતાના નૈતિક ફરજને નેવી મૂકીને પોતાના અભણ સ્ટાફ દ્વારા આ મહિલાની નોર્મલ ડિલિવરી કરવી હવાના કારણે મહિલાનું મોત નીપજ્યું છે અને આ સિવાય પણ પહેલા પણ આવી ઘટનાઓ સામે આવી છે અને હવે આ જે ઘટના બની છે તેમાં પરિવારનું સ્વજન ગુમાવ્યું છે તો હવે આ હોસ્પિટલ પર કાયદેસરની કાર્યવાહી કરવામાં આવે અને નીલમ જૈનની આ પરે હોસ્પિટલનું લાયસન્સ રદ કરવામાં આવે જેથી બીજા કોઈ દર્દીનું આવી રીતે બેદરકારીના કારણે મોત ન થાય પરિવારજનોએ ડોક્ટરની બેદરકારીના કારણે પોતાના ઘરનું વ્યક્તિ ખોયું છે તેવો આરોપ લગાવ્યો છે

दोस्तों एक हॉस्पिटल की बेदरकारी लापरवाही सामने आई है जी हाँ हमारे सामने जो महिला जो इस दुनिया को छोड़ के जा चुकी है उसके घर वाले उसके रिलेशन वाले मौजूद है सीधा इनका ऐसा आरोप है कि यहाँ पर हमने हमारी बेटी को लेकर आए नौ महीने से इसी हॉस्पिटल में इनका इलाज चालू था उसके बाद जब आज सुबह में डिलीवरी के लिए जब लेडीज को जब पेन हुआ जब वो डिलीवरी के लिए यहाँ पर लेकर आए तो नॉर्मल डिलीवरी उसके बाद जो है एक केस एकदम से बिगड़ गया सीधा आरोप है अगर जब केस बिगड़ा था तो उस वक्त इन्होंने हमें जान क्यों नहीं करी हम इसे बड़े अस्पताल में लेके जाते हो सकता था जान बच भी जाती दूसरा आरोप ऐसा लगाया गया कि जो डॉक्टर ने थी मेन डॉक्टर ने जिनकी रिस्पांसिबिलिटी बनती है जवाबदारी बनती है कि उनकी मौजूदगी में डिलीवरी होती है अगर कोई केस बिगड़ता हो तो डॉक्टर की मौजूदगी में वो केस समझ जाता है किसी की जान बच जाती है मगर दोस्तों इस हॉस्पिटल में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला ऐसा कहना है यहाँ वालों का इनके घर वालों का कि जो हॉस्पिटल स्टाफ था उन्होंने इनकी जो बच्ची थी जो महिला थी उनकी डिलीवरी करी और उसके बाद जो है जब इन्होंने जब उनसे सवाल करा जब केस बिगड़ गया ज्यादा पेन होने पर ज्यादा ब्लड निकलने पर जब उसका केस बिगड़ गया जब वो इस दुनिया को छोड़ के चले गई तो महिला ऐसा कह रही है की अंदर हंस रहे थे स्टाफ वाले क्या कुछ मामला है सीधा हम जानने की कोशिश करेंगे और क्या कुछ जो है घटना यहाँ पर बनी है कितने बजे की बात है आपका नाम क्या और क्या कुछ घटना आप लोग के साथ हिरल बहन मारा नाम हिरल बहन से अने मारा भाभी अहिया लाया अने रात डिलीवरी में लाया था अहिया एक्सपायर थी गया डिलीवरी कर थाई गई बच्ची बे कलाक पी एक्सपायर थी गया टाका लेवा गया तेरे एक्सपायर थी गया जो मेन डॉक्टर थी वो वो मौजूद थी वो मौजूद नहीं थी उनके स्टाफ ने ही वो डिलीवरी कराई है जब जब पोजीशन पोजीशन बिगड़ी वो पेशेंट की बिगड़ गई उसके बाद हुआ है, है। हो गए ना पीर आई डॉक्टर उसके बाद आपका क्या कहना था उसके बाद जब केस बिगड़ा उसके बाद आपने क्या कुछ कहा उन्होंने बाहर से दो डॉक्टर भी बोला है सब ऑपरेशन थिएटर में उसको लेके गए फिर छह पच्चीस को उनकी डेट हो गई फिर वो लोग हमको अंदर बुलाए थे सब जे इधर हाजिर थे मैं तो बाढ़ के हॉस्पिटल में थी और नाना ना बच्चा था उसको लेके पर इधर जी थे उनको अंदर बुलाया सबको और बोलते है एक्सपायर हो गई तब तक हमको इधर उनकी फरज है जब भी उसको श्वास चढ़ता है तो उनको हमें अंदर बुलाना चाहिए कि वो ज्यादा सीरियस से देखने के लिए आपकी मांग क्या है क्या कुछ कहना हमें पारी हॉस्पिटल बंद करानी है और कुछ नहीं और डॉक्टर पे कार्यवाही चाहिए चाहिए क्या नाम है डॉक्टर का नीलम जैन डॉक्टर नीलम जैन इनकी जो जिस महिला की डेट हुई इनकी सासू माँ मौजूद है सासुमा ऐसी बात करेंगे क्या कुछ कहेंगे मासी बस मारे तो आलना कोई भी सजा आपको कहीं भी, भी करो कि मेरी बहू को उसने की तो उसको बड़े न बड़ी सजा मिलनी चाहिए उसको हॉस्पिटल बंद होनी चाहिए और हमको उनका सब मिलना चाहिए एक केस नहीं इससे सात साल पहले भी एक केस भरा वो बहन चले गए उसके बच्चा छोटा है लेकिन अभी उनका भी हम देना थे और वो बहन चले गए घर पे हमें हॉस्पिटल बंद चाहिए उसका लाइसेंस रद्द चाहिए बस और उस पर कार्यवाही तो होनी ही चाहिए कोई पेशा आ, क्या आप लोगों के होना तो तो चाहिए और फिर से दवाखाना चालू नहीं होना चाहिए और ऐसा ऐसा तो सजा होना चाहिए आज के बाद दोबारा केस ऐसा नहीं बिगड़ना चाहिए अरे दवाखाना बंद होना चाहिए आज के बाद ऐसा बहुत बार तो ऐसा दो तीन केस बिगड़ चुका है ऐसा थोड़ी चलता है भी केस बिगड़ चुके हैं बिगड़ चुके हैं कॉम्प्लेक्स में यहाँ पे कितने भी यहाँ पे रहते हैं मेरे को मिले बोले ये चार पांच बार यहाँ पर ऐसा हो चुका है ये ये नॉर्मल बात है बोले यहाँ पाँच छह बार भी हो चुका है बोले पे। केस बिगड़ चुके हैं कोई की कार्रवाई नहीं हुई चार पाँच बार यहाँ के दो घंटे बाद वो हंसते हंसते फाइल देते हैं इसका मतलब क्या हुआ ऐसा थोड़ी होता है ओ, अच्छा कोई भी मतलब ऐसा हुआ तो उनको मौके तबियत ना बिगड़े एक एक थोड़ा दो घंटे कम्प्लीट रहे बाद में ऐसा हुआ तो फिर और वो तो दो घंटे क्यों उन्होंने यहाँ के लोग जहाँ लेडीज थी जो डॉक्टर थी लेडीज थी तो लेडीज का दुख समझ सकते तो फाइल देने के लिए हंस रहे स्माइल दे रही है डॉक्टर का मतलब जो हंस रहा था डॉक्टर खाली डॉक्टर ही नीलम डॉक्टर ही हंस रही थी वो मैन जो मानस है जो आजादी नहीं थी हंस रही थी वो हमारी औरत

तो नहीं क्या मालूम ही नहीं है देख सकते दोस्तों साहिनी जो आ चुकी है आप देख सकते हैं अहमदाबाद म्यूनिसपल कॉर्पोरेशन अहमदाबाद फायर एंड इमरजेंसी इन सर्विस आ चुकी है दोस्तों देख सकते हैं एक तो एक एक विरोध देखने को मिल रहा है जो परी हॉस्पिटल है उसका एक विरोध जो तो है यहाँ तो जो लोग है उनके तो विरोध देखने को मिल रहा है वो लोग हमेशा यही कह रहे हैं बंद करने की बात कर रहे हैं मांग कर रहे हैं बंद हो जाना चाहिए दोस्तों देख दिया, दिया, दिया। जी, जी। उसको उस अच्छा, परिवार को मार दो या हमारी, दे दो, हमारी देखेंगा। देखेंगा। इस दुनिया को जो छोड़ के चले गए उनके घर वालों ने केस भी करा हुआ हॉस्पिटल के ऊपर और ओढ़ाऊ डिवीजन भी मौका वारदात पर पहुंच चुका है स्टाफ पूरा पहुंच चुका है ओढ़ाऊ पुलिस स्टेशन का मगर दोस्तों एक छोटा सी सवाल है अगर हॉस्पिटल के अंदर अगर इस तरीके से बेदरकारी चलते रहेगी लापरवाही चलते रहेगी तो इंसान कहाँ लेके जाएगा अगर ऐसा सिचुएशन आ जाती है डिलीवरी का टाइम जो दोस्तों होता है वो बड़ा ही सेंसेटिव मामला होता है इंसान सोच नहीं पाता इसे सरकारी में ले जाया जाए या प्राइवेट में ले जाया जाए तो दोस्तों मैं इस न्यूज के माध्यम से एक ही बात कहना चाहूंगा ये सतर्क रहे सुरक्षित रहे और अपने वालों का बहुत सा ख्याल रखे या तो कामों करने वाला आप जनता तक को Debe ser un